एक हरे भरे बगीचे में छोटे छोटे हरे तोते पानी में नहा रहे थे, खुशियों से खेल रहे थे। लेकिन दूर खड़ा एक मासूम लाल तोता उन्हें देख रहा था। नहाते नहाते सब हरे तोतों को अचानक जोर की भूख लग गई। वे बेचैन होकर चहचहाने लगे और खाने की मांग करने लगे। तभी सब तोते अपने बड़े लाल तोते को पुकारते हैं और कहते हैं, हमारे लिए खाना लाओ, हमारे लिए आइसक्रीम लाओ। लाल तोता मासूता है और देखते ही देखते वहां से एक जादुई आइसक्रीम का पेड़ उगाता है, जिसकी शाखाओं पर रंग बिरंगी आइसक्रीमें लटक रही थीं। वह लाल तोता अपनी पीठ पर रस्सी से उस आइसक्रीम के पेड़ को बांधकर खींचने लगता है। मेहनत से जूझते हुए भी उसके चेहरे पर मासूमियत झलकती है। सब हरे तोते खुशी खुशी आइसक्रीम खाने लगते हैं, लेकिन लाल तोता एक कोने में बैठा रो पड़ता है, क्योंकि आज तक किसी ने उसे लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया।